الرحمن الرحيم وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال أخبرنا ليس عن بكير عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أنها قالت أول ما بدي به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤيا الصالحة في النوم فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلق الصبح ثم حبب إليه الخلاء وكان يخلو بغار حراء فيتحنس فيه وهو تعبد الليالي زوات العدد قبل أن ينزل أهلي ويتزود لذلك ثم يرجو إلى خديجة فيتزود لمثلها حتى جاءه الملك حتى جاء الحق وهو في غار حراء فجاءه الملك فقال اقرأ فقال فقلت ما أنا بقاري قال فأخذني فغطني حتى بلغ مني الجهد ثم أرسلني فقال اقرأ فقلت ما أنا بقاري فأخذني فغطني الثانية حتى بلغ مني الجهد ثم أرسلني فقال اقرأ فقلت ما أنا بقاري قال فأخذني فغطني الثالثة ثم أرسلني فقال اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم فرج بها رسول الله صلى الله عليه وسلم. حضرت ان آیت کو جو پانچ آیتیں نازل ہو گئیں ان کو لے کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر چلے گئے اس حال میں کہ یرجف فؤادہ کہ آپ کا دل پھڑک رہا تھا اور یہ ہے کہ کانپ رہا تھا. فدخل علی خدیجہ بنت خویلد حضرت خدیجہ بنت خویلد کے پاس تشریف لے گئے. فقال زملونی زملونی کمبل مجھے اڑا دو فزملو حتی ذہب عنہ الرعب انہوں نے کمبل اڑا دی حتی ذہب عنہ الرعب یہاں تک کہ خوف آپ سے ٹل گیا چلا گیا. فقال لی خدیجہ تب اخبر الخبر حضرت خدیجہ سے آپ نے فرمایا اس حال میں وہ اخبر خبر ہو اپنی پوری خبر آپ نے حضرت خدیجہ کو بتا دی. لقد خشیت یہ قال کا مقول ہے لقد خشیت علی نفسی مجھے اپنے نفس پر اپنی ذات پر یہ ہے کہ اندیشہ ہو گیا الموت موت کا یا لقد خشیت علی نفسی الجنون جنون کا مجھے یہ کہ اندیشہ ہو گیا لا یقد لقد خشیت علی نفسی ثقل الوحی وحی کی ثقالت کا یہ کہ مجھے لقد خشیت علی نفسی القتل مجھے قتل کا اندیشہ ہو گیا. کئی چیزیں آپ کو بتا دی. فقالت خدیجہ تو کلا ارتدے اما انت علیہ پیارے آپ کی جو رائے ہے اس سے آپ یہ کہ رک جائیں. فقالت خدیجہ تو کلا واللہ ما یخزیک اللہ ابدا اللہ آپ کو رسوا بھی نہیں کریں گے. ہلاکت تو دور کی بات ہے دنیا کی رسوائی بھی آپ کو نہیں ہوگی آپ کے اندر صلہ رحمی بھی انک لتصل الرحم آپ رشتوں کو یہ کہ جوڑ دیتے ہیں. وتحمل کل الناس لوگوں کے بوجھوں کو آپ اٹھاتے ہیں مقروضین کی قرض یہ کہ دیتے ہیں. وتکسب المعدوم اور معدوم یہ ہے کہ معدوم مال کو آپ یہ کہ کما کر کے دیتے ہیں لوگوں کو معدوم مال کما کر کے دیتے ہیں جس کا وجود نہیں ہے لیکن کما کر آپ لوگوں کو دیتے ہیں. یا وتکسب المعدوم نادار قسم کے لوگوں کو جو ہلاکت نیست اور نابود ہے ان کو آپ کماتے ہیں یعنی ان کو اپنا بناتے ہیں احسان کر کے. وتقرض ضیف مہمان نوازی کرتے ہو وتعین علی نوائب الحق ناگہانی آفتوں پر اللہ کی طرف سے ناگہانی آفتوں پر آپ یہ کہ مدد کرتے ہیں لوگوں کے. فانطلقت بھی خدیجہ تو حضرت خدیجہ آپ کو لے کر کے چلی گئی. حتی اتت بھی ورقہ ابن نوفل ابن اسد ابن عبد العزیٰ ابن عم خدیجہ تک یہاں تک کہ آپ کو لے کر کے آ گئی حضرت ورقہ ابن نوفل ابن اسد ابن عبد العزیٰ ابن عم خدیجہ تک. یہ اسد ابن عبد العزیٰ کے دو بیٹے خویلد اللہ آپ کا بھلا کر خویلد اور یہ ہے کہ نوفل کا بیٹا ہے حضرت ورقہ اور خویلد کی بیٹی ہے حضرت خدیجہ. تو یہ چچزاد بہن بھائی ہے یہ چچزاد بہنی اسد ابن عبد العزیٰ کے دو بیٹے میں عرض کر رہا ہوں کہ ایک نوفل جو حضرت ورقہ کے والد ہے اور دوسرا خویلد جو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی ایک والد ہے تو چچزاد بہن بھائی ہے. فانطلقت بھی خدیجہ تو حضرت خدیجہ آپ کو لے کر کے چلی گئی. حتی اتت بھی یہاں تک کہ آپ کو لے کر کے پہنچی ورقہ ابن نوفل ابن اسد ابن عبد العزیٰ کے پاس ابن عم خدیجہ تھا حضرت خدیجہ کے چچزاد بھائی ہے. وکان امرا ان تنصر فی الجاہلیت یہ زمانہ جاہلیت میں نصرانیت کو اس نے اختیار کر دیا شرک اور بت پرستی سے اس کو نفرت تھی. تو اس زمانے میں چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عیسیٰ علیہ السلام سے لے کر کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک درمیان میں 600 سال کی مسافت ہے 600 سال کی مسافت ہے اس درمیان میں چونکہ عرب کے اندر حضرت ورقہ بھی چونکہ عرب میں سے تھے تو عرب کے اندر کفر اور شرک اور بت پرستی کا رواج عام ہو گیا تھا
तो हज़रत ने यह कि नसरानियत इख्तियार की। नसरानियत में इसको आप शिर्क और कुफ्र से कुछ दूर समझते थे। वकान अमरान तनसर फिल जाहिलियत, ज़माने जाहिलियत यानी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत से पहले इसने नसरानियत इख्तियार की। वकान यक्तुबुल किताब अल इब्रानी फयक्तुबु मिन अल इंजील बिल इब्रानियत माशा अल्लाह अन यक्तुब। आप किताब इब्रानी यह कि लिखते थे, इब्रानी किताबत करते हैं लिखते। फयक्तुबु मिन अल इंजील, इंजील सुरियानी ज़बान में थे, सुरियानी ज़बान में थे, उसको इब्रानी में भी लिखते थे। फयक्तुबु मिन अल इंजील बिल इब्रानियत माशा अल्लाह अन यक्तुब, जो भी अल्लाह चाहे जितना हिस्सा आपको लिखना होता था आप लिखते थे। यहाँ यह है कि इब्रानी ज़बान में इंजील को नकल करके सुरियानी से इब्रानी में निकल ये नुस्खे लिख करके लोगों को अल्लाह का भला कर बांटते थे, ताकि यह है कि इंजील पढ़ करके वो शिर्क और बुत परस्ती से यह है कि बाज आ जाएं। यहाँ यह है कि इब्रानी ज़बान में सुरियानी से तब्दील करके और तर्जमा करके इब्रानी में लिखते हैं। दूसरी जगह बुखारी में आपके सामने आएगा कि अरबी में लिखते थे। तो दोनों बातें अपनी जगह पर ठीक है, सुरियानी से अरबियत में भी लिख करके नुस्खे लोगों को पहुँचाते और सुरियानी से अल्लाह का भला करिए कि इसमें इब्रानी ज़बान में भी लिख करके। वकान शेखन कबीरन, बूढ़े आदमी थे, कद आमी या आप नाबीना हो गए थे। जब आप नाबीना हो गए तो फिर लिखते किस तरीक़े पर थे? तो ये था कि लिखने, जब लिखने के अयाम थे उन दिनों में तो बीना थे, बाद में जा कर के नाबीना हो गए। दूसरा यह कि कद आमी या नाबीना नहीं हो गया था, करीब था कि नाबीना हो, बीनाई कमज़ोर हो गई थी आपकी, बीनाई आपकी कमज़ोर हो गई थी, लेकिन फिर भी लिख सकते थे। तीसरी सूरत यह कि ये जो आप लिखते थे, लिखने का मतलब ये है कि आप तो चूँकि हाफिज़ थे और आप लिखवाते थे, तो लिखवाते थे चूँकि सबब आमिर आप थे, लिखवाने वाले आप थे, तो इस बुनियाद पर कहा गया कि आप लिखते थे। वकान यक्तुबुल किताब अल इब्रानिया फयक्तुबु मिन अल इंजील बिल इब्रानियत माशा अल्लाह अन यक्तुब। वकान शेखन कबीरन कदामिया फ़कालत लहू खदीजतु, हज़रत खदीजा ने उनसे अर्ज़ किया, यबन अमिसमा मेरे बिन अखी का, कि मेरे चचेजाद भाई अपने भतीजे से सुन लो। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो इनके भतीजे नहीं थे, अरब के यहाँ ये है कि अल्लाह आपका भला करे अपने से छोटे उम्र वाले को वो भतीजे से ताबीर करते हैं। तो हज़रत वरक़ा की ज़ाहिर है कि वो बूढ़े आदमी थे, उसकी उम्र ज़्यादा थी, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके मुकाबले में आप उम्र में छोटे थे, तो इस वजह से आपको भतीजा कहा। और वैसे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और वरक़ा और हज़रत खदीजा इनकी नस्ल जा कर के नसब कुसई इब्न किलाब पे, कुसई भी जा कर के यह कि मिल जाता है, तो इस एतबार से भी आपके रिश्ते में भी भतीजा बनता है। फ़कालत रहू खदीजा तो यबना अमिसमा मिन इब्न अखी का, आप अपने भतीजे से सुन लो कि वो क्या कह रहा। फ़काल लहू वरक़ा तो यबना अखी, बता जे भतीजा माजा तरह आप क्या देखते हैं। फ़अखबर व रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खबर हमारा, हज़रत ने आपको बता दी जो कुछ आपने देखा था वो सारी खबर। फ़काल लहू वरक़ा तो, हज़रत वरक़ा ने फरमाया, हाज़न नामूसुल्लज़ी नज़्ज़लहुल्लाहु अला मूसा, ये वो राजदार है, ये वो राजदार फरिश्ते हैं, ये खैर की जो बात बता दे तो नामूस और जमा इसकी नवामिस, और शर की बातें आकर के बता दे तो जासूस उसकी जमा जवासीस। शर की बातें आकर के बताने वाला जासूस जवासीस, और खैर वाली बातें नामूस और नवामिस, नवामिस उसकी जमात हैं। हाज़र नामूसुल्लज़ी नज़्ज़लहुल्लाहु अला मूसा, ये वो राजदार है जो अल्लाह पाक मूसा अलैहिस्सलाम पर इसको उतारते थे। या लैतनी फ़ीहा, काश कि इन अय्याम में और इन लयाली में जज़ान, यह कि मैं मज़बूत आदमी होता, अकूनु जज़ान, कि मैं मज़बूत और जवान होता। इस युखरिजु का कौम क्या है कि या लैतनी अकूनु हय्यन, काश कि मैं अय्याम नबूवत में आपके ज़िंदा होता। इद युखरिजु का कौमों का, जबकि आपकी कौम आपको यह कि निकाल लेगी। फ़क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब मुखरिजियहुम, क्या वो लोग मुझे निकालेंगे? समझ रही है कि नहीं? अब मुखरिजी, मुखरिजूना, मुखरिजूना और मुखरिजून की इजाफत या की तरफ के हो गया, मुखरिजूया, मुखरिजूया, वाव और या जमा हो गया, वाव को या किया तो मुखरिजूया, और फिर यह कि या के माकबल को कसरा दिया तो फिर यह हो गया मुखरिजिया हो गया। समझ रही है कि नहीं? ये मुब्तदा की किस्म सानी है जी। अब मुखरिजियहुम, खाल नाम, क्या वो लोग मुझे निकालेंगे? खाल नाम, आपने फरमाया कि हाँ, लम याति रजुलुन कत्तु बिमिस्ल मा जीत बिही,
कोई भी बंदा ऐसा दीन लेकर के नहीं है आपकी दीन की तरह, जो कुछ आप लेकर के आए हैं आपकी दीन की तरह कोई भी बंदा दीन लेकर के नहीं आता, मगर इल्ला उदिया, हाल यह कि उससे दुश्मनी की जाती है तो आपसे दुश्मनी होगी। वही युद्ध रिकनी यो मौका, और अगर तेरे अय्याम नबूवत तेरा ज़माना मुझे पाले उन दिनों में मैं ज़िंदा हूँ, तो अनसुर का नसर मुअज़्ज़रा, तो मैं मज़बूत किस्म के आपकी तायद कर लूँगा। सुम्मलम यनशब वरक़त, फिर वरक़ ज़्यादा देर नहीं रहे, बेअन तोफ़िया, यहाँ तक कि वो उनका इंतकाल हो गया। वह फ़तर अलवाहियो, और वही सुस्त पड़ गई, वही का सिलसिला यह है कि ये रुक गया, यहाँ तक ये सिलसिला हो गया मौलाना। अब ये कि हज़रत वरक़ा के पास आपको अम्मा खदीजा लेकर के जब चली गई, हज़रत वरक़ा ने फरमाया कि हाज़ा नाम उसुल्लदी नज़लहुल्लाहु अला मूसा, ये वो अल्लाह आपका भला करिए है कि नामूस है और राजदार है, जिसको अल्लाह पाक ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर यह के उतारा। हालांकि हज़रत वरक़ा तो ख़ुद ईसाई थे, वका नमरान तनसर फिल जहलियत, ईसाइयत उसने इख्तियार की, तो फिर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नाम नहीं बता रहे, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का नाम कैसे बता रहे, आपको बात समझ में आ गई। तो कहते हैं कि जब पहली मरतबा जब हज़रत खदीजा जब अकेली गई और हज़रत वरक़ा के पास, तो उस वक़्त यह कि हज़रत वरक़ा ने फरमाया कि हाज़ा नामूसुल्लज़ी नज़लहुल्लाहु अला ईसा, ये वो राजदार है कि जो अल्लाह ने ईसा पर उतारा है, जो आपके शोहर पर जो कैफियत तारी हो रही है ये वही फ़रिश्ता है जो ईसा अलैहिस्सलाम पर। और जब अम्मा खदीजा आकर के फिर वापस ले गई रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत वरक़ा के पास ले गई, तो उस पर फिर यह कि हज़रत वरक़ा ने आपके अल्लाह आपका भला करें मुक्तज़ा हाल के मुताबिक मूसा अलैहिस्सलाम का तज़किरा कर दिया, ईसा का तज़किरा नहीं किया। अब मूसा अलैहिस्सलाम के मुक्तज़ा हाल आपके मुक्तज़ा हाल के मुताबिक मूसा है ईसा नहीं है, वो मैं अभी इंशाल्लाह अर्ज़ कर देता हूँ आपसे। तो बहरहाल पहले जो अम्मा जी गई थी तो उन्होंने ईसा अलैहिस्सलाम का तज़किरा किया, और जब हज़रत को लेकर के चली गई तो यहाँ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का एक मसला। दूसरा मसला यह कि कहते हैं कि हो सकता है कि इसमें यानी हदीस में दोनों चीज़ें हों, हाज़र नामूसुल्लज़ी नज़लहुल्लाहु अला मूसा व ईसा, लेकिन किसी रावी ने ईसा को अल्लाह का भला करे तर्क कर दिया, मूसा अलैहिस्सलाम का तज़किरा कर दिया, हो सकता है कि दोनों का ज़िक्र हो। तीसरी बात यह है कि इस मूसा का तज़किरा इसलिए कर दिया कि ईसाइयत कोई मुस्तकिल मज़हब नहीं है, चुनांचे मैंने कई दफ़ा आपसे अर्ज़ किया कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ख़ातम अनबियाए बनी इसराइल है, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ख़ातम अनबियाए बनी इसराइल है। दूसरे लफ्ज़ों में आप ये कहें कि इंजील के अक्सर अहकाम ज़्यादातर तौरात में हैं, अहकाम ज़्यादातर तौरात में हैं, इंजील के अंदर तरगीबात और मवाइज़ हैं, मेरे पास हैं, अब तो उसकी अरबी भी बन गई, तो आजकल दुबई कतर मस्कत सऊदीया में मस्जिदों के अंदर रखा हुआ होता है, चूँकि अब जो हमें यहूद और नसारा से वो करना है, क्या करना है, उनसे दोस्ती करनी है, तो इस बुनियाद पर जहाँ पर कुरान पाक रखा हुआ होता है वहाँ पर ये है कि ये दल्ले किस्म के जो मिस्री है, दल्ले किस्म के मिस्री, उन्होंने यह है कि पैसे ले लेकर के इसको अरबी भी इसकी बनाई है, इंजील की अरबी बनाई है, तो ये किताबें इनकी अब हमारी मस्जिदों में भी मौजूद होती है। तो मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि मैं कभी कभी देखता हूँ इसको, इंजील जो है वो मुस्तकिल कोई किताब नहीं है, कअन्नहु ततिम्मतुन लित्तौराते, गोया कि वो तौरात का ततिम्मा है, इसलिए असील और असल वो तौरात है और मूसा अलैहिस्सलाम है, इस बुनियाद पर आपने मूसा अलैहिस्सलाम का तज़किरा कर दिया। चौथी बात आप हज़रात ये समझे, मूसा अलैहिस्सलाम वो है कि जिनको ईसाई और यहूदी दोनों मानते हैं, बरखिलाफ़ ईसा अलैहिस्सलाम के कि ईसा अलैहिस्सलाम को ईसाई तो मानते हैं, यहूदी उसको नहीं मानते, मूसा अलैहिस्सलाम को यहूदी भी मानते ईसाई भी मानते, ईसा अलैहिस्सलाम को यहूदी नहीं मानते, वो के सख्त दुश्मन हैं, यही वजह कि यहूदी ने बजा में खेश अपने गुमान के मुताबिक सूली पर लटकाने वाले वही है, नाकामी उनको हुई, ज़ाहिर है कि सूली पर नहीं लटका सके, लेकिन मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि बजा में खेश अपने गुमान के मुताबिक उन्होंने कहा कि ईसा को हमने सूली दे दिया।
तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मुत्तफ़क़ुन अलैह बैन अल फरीकैन है, बरखिलाफ़ ईसा के हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम यहूदी उसको नहीं मानते। पांचवी बात एक आप हज़रत समझे कि ये अजीब बात है, मुहद्दिसीन और मुफस्सिरीन ये लिखते हैं कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम भी मबऊस इला सकलैन थे, जिन और इंस, जिन्नात और इंसान दोनों की तरफ आप मबऊस थे। कमा अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कद बुइसा इला सकलैन, जैसे कि हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिन और इंस दोनों के लिए हज़रत को भेजा गया है। अगरचि जिन्नात ताबे हैं हमारे, समझ रही है कि नहीं, लेकिन ज़ाहिर है कि वो भी कुरान और सुन्नत के इसी तरह मुकल्लफ़ है जिस तरह इंसानियत और उम्मत मुस्लिमा यह कि इंसान मुकल्लफ़ है, इसी तरीके पर वो भी मुकल्लफ़ है। तो शब्बा भी मूसा, मूसा अलैहिस्सलाम से इसको करीब करार दिया हज़रत वरक़ा ने, उसकी बुनियादी वजह है मूसा अलैहिस्सलाम मबऊस इला सकलैन, और इसी तरह यह है कि हज़रत अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मबऊस इला सकलैन। फ़हालु अक़रबु मिन हाल मूसा, फ़हालु अक़रबु इला हाल मूसा, लिहाजा आपकी हालत मूसा अलैहिस्सलाम की करीब तर है, इसलिए मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र किया। तीसरी यह है कि सातवीं बात, छठी बात, सातवीं बात आप हजरात को याद होगी, मैंने आपसे अर्ज़ किया कि अनबिया के अदवार सलासा है, तीन दौर है। सूरह आराफ़ के अंदर इनको बयान किया गया, जो माहिर लोग होते हैं उसकी निशानदेही करते हैं। वलकद खलकनाकुम सुम्मा सवरनाकुम सुम्मा कुलना लिलमलाइकति सुजूदु लिआदम, यहाँ से आदम अलैहिस्सलाम का तज़किरा करके ये दौर अव्वल है, इला सय्यिदना नूह अलैहिस्सलाम, नूह अलैहिस्सलाम तक ये अहकाम बयान करेंगे और तकवीनियत ज़्यादातर बयान करेंगे, मनाकिब बयान करेंगे, बाकी किसी से टक्कर नहीं है। कोई अगर मुनकरात का इरतिकाब करता है तो उससे ये लोग तारुज नहीं करेंगे, टक्कर नहीं लेंगे। उसके बाद सूरह आराफ़ में फिर अनबिया का एक सिलसिला और शुरू कर दिया, लकद अरसलना नूहन इला कौमी, नूह अलैहिस्सलाम, यहाँ से जिहाद बिल लिसान शुरू हो गया। नूह अलैहिस्सलाम से लेकर के फिर नबी पारे में जा कर के फिर मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा तफसील से बिल्कुल आखिर तक, नवा पारा तो समझो कि उसके तीन पाव उसके मुस्तकिल मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा है। तो मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में फिर जिहाद बिल लिसान और जिहाद बिल सिनान, तलवार और यह कि ज़बान, दोनों की जिहाद शुरू हो गया। तो हज़रत अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकरब इला हाल मूसा, जिहाद में मूसा अलैहिस्सलाम आपकी मुशाबत इस तरह है। फिर मूसा अलैहिस्सलाम से ईसा अलैहिस्सलाम तक 4000 अनबिया है, सुभान अल्लाह, मूसा अलैहिस्सलाम से लेकर के ईसा अलैहिस्सलाम तक 4000 अनबिया दरमियान में ये सारे के सारे मुजाहिदीन, और ये रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुशाबत। फिर आपने देखा होगा, दूसरे अल्फाज में आप ये कह दें कि हाल हो अकरब हो इला हाल मूसा, इतना करीब है कि आप ये देखें कि मेराज में तमाम अनबिया से मुलाकात हो गई, और मेराज के आखिर में या जाते वक्त आपने तमाम अनबिया की इमामत की, लेकिन सूरह इसरा के अंदर, सूरह इसरा में किसी नबी का जिक्र नहीं है, जिक्र मूसा अलैहिस्सलाम का है। सुभान अल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा अल्लज़ी बारकना हौलहु लिनुरीहि मिन आयतिना इन्नहु समीउल बसीर वआतैना मूसल किताब। तो चूँकि मूसा अलैहिस्सलाम आपके एक किस्म के आइडियल और मुक्तदा और पेशवा है, इस बुनियाद पर मूसा अलैहिस्सलाम का यहाँ पर तज़किरा कर दिया, समझ में आ गया। आठवीं बात आप ये समझें कि ये इस बात की तरफ इशारा था कि ये फरिश्ते नामूस राजदार जिब्रील अलैहिस्सलाम मूसा के पास आता, और मूसा का वास्ता फिर फिरौन से पड़ा, और फिरौन को अल्लाह ने अंजाम कार गर्क कर दिया। आपका भी अपनी उम्मत के फिरौन अबू जहल से वास्ता पड़ेगा, और अबू जहल का अंजाम भी वही होगा, वो भी गर्क होगा, और वो भी इसी तरह जलील हो जाएगा। अल्लाह ने बदर के मौके पर अबू जहल को जलील कर दिया। ये 7-8 वजूहात जो मैंने आपसे अर्ज़ कर दिया कि हाज़र नामूस अल्लज़ी नज़ज़लहुल्लाहु अला मूसा, ये वो रज़दार है कि जिसको अल्लाह पाक ने मूसा अलैहिस्सलाम पर उतारा है, ईसा अलैहिस्सलाम का तज़किरा नहीं किया। आप लोग बात समझ रहे हैं। हज़रत वरक़ा ख़ुद ये मुसलमान थे या नहीं थे, जैसे कि यहाँ कितनी हसरत का इजहार किया और कितनी तमन्ना का इजहार किया कि काश कि आपके अय्याम नबूवत में मैं ज़िंदा होता, जवान होता, ताकतवर होता, तो फिर अनसुर का नसर मुअज़्ज़रा,
मजबूत किस्म के आपको आपकी मदद करता मैं। तो हालिल वरा का तो माता अलल कुफर, कुफर पर मराए कतील कुफर है, या ये कि माता अलल इस्लाम है, इस्लाम पर। जो हजरात ये है कि इसके इस्लाम का इनकार करते हैं, वो कहते हैं कि अगर ये इस्लाम ला चुका होता तो इस्लामी तारीख में जैसे कि मर्दों में सबसे पहले किसने ईमान लाया, औरतों में सबसे पहले किसने ईमान लाया, वो जो 30-40 अफराद जो आता है, 40वां हज़रत उमर है, तो अगर ये मुसलमान हो चुका होता तो फिर ये है कि अव्वलुल मुस्लिमीन में इसका नाम लिख दिया जाता। हालांकि हमारी तारीख में और सीरत के किताबों में और ग़ज़वात में इसका नाम अव्वलुल मुस्लिमीन है, मुस्लिमीन में इसका नाम ही नहीं है, जिन सहाबा ने ईमान लाया। तो इसको लिखना चाहिए था कि जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इसका ईमान था, लेकिन लिखा नहीं गया। दूसरा मसला ये है कि एक है इंतियाद बातिनी, समझे, और आपकी फिर यह कि इतात और फरमाबर, इसने तो सिर्फ यह है कि इजहार किया था, बाकी कबूल करने का एतराफ तो नहीं किया, समझे, इस तमन्ना का इजहार किया कि जिंदा हूँ, लेकिन यह कि मैं आप पर ईमान ला रहा हूँ इसका तो जिक्र नहीं है। लेकिन सही कौल हमारे अकाबिरीन के ज़्यादातर रुझान इस तरफ है, जैसे कि रिवायत में आता कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, मैंने वरक़ा को ख्वाब में देखा सफ़ेद लिबास में और हरीर में, रेशम में, युहल्लौन फ़ीहा मिन असावर मिन ज़हबिन वलुलुआ वलिबासुहुम फ़ीहा हरीर। इस वजह से इनको मुसलमान करार दिया गया। बाकी अव्वलुल मुस्लिमीन में आपका नाम इसलिए नहीं लिखा गया कि बाकायदे जिन्होंने बराह रास्त आपकी दावत कबूल कर ली, जो सिलसिले शुरू हो, यानी जिन दिनों में ये हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वरक़ा के पास गए उस वक़्त तो आपके नबूवत का ऐलान भी नहीं हुआ था, तो नाम उनका लिखा गया और नाम उनका दर्ज हो गया कि जो यह कि आपने नबूवत का ऐलान कर दिया, नबूवत का दावा कर दिया तो उसके बाद, और ये उससे पहले कहें। कुछ मतलब बढ़ गया, बहरहाल हम इसके मुकल्लफ भी नहीं है। ये सिलसिला हो गया मौलाना हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर, आपने बता दिया कि ये वो राजदार फरिश्ते हैं जो मूसा अलैहिस्सलाम पर थे। या ले तनिफिया जजन, जजा ऊँटने के मजबूत बच्चे को कहते हैं, लेकिन यह कि काश कि मैं जवान और ताकतवर होता। या ले तेने अकून हयन फिया, तेरे अय्याम नबूवत के अंदर में जिंदा होता। इद युखरिजु का कौमों का, जब आपकी कौम आपको, इस आता माजी पर, लेकिन यह है कि मुस्तकबल पर भी आता है। मुस्तकबल जब यकीनी हो, ऐसा यकीनी हो, मुस्तकबल ऐसा यकीन हो जैसे कि माजी है, कल हफ्ते का दिन था यकीनी है, और गुज़िश्ता कल हफ्ते का दिन था वो यकीनी, और आइंदा कल जो आएगा वो पीर है, पीर यकीनी नहीं हो सकता कि आप लोगों से पहले पीर आपको मार दें, आप पीर पे न पहुँचे पीर साहब आपको मार दे, पहले से जान से मार दे। तो माजी यकीनी होता है और इसका असल वजह माजी के लिए, लेकिन जहाँ ये होता है कि इस्तकबाल उमूर इस्तकबालिया वो यकीनी हो, उमूर इस्तकबालिया अल्लाह का भला कर यकीनी हो, तो फिर ये कि उस इस्तकबाल को उसको भी दर्जे माजी का दिया जाता है, तो इसलिए वो इस जो कि वजह है माजी के लिए उसको मुस्तकबल पर भी दाखिल कर सकते हैं। समझ रही है कि नहीं? कुरान पाक में जब हम तफसीर पढ़ाते हैं तो उसमें ये चीज़ कई मकामात पर है। कभी उमूर माजवियों को, उमूर माजवियों को इस्तकबाल से ताबीर करते हैं, कभी उमूर इस्तकबालियों को उमूर माजी से ताबीर करते हैं। फरीकन कज़ब तुम वफरीकन तख्तलून, तख्तलून तो ज़ाहिर है कि हाल और इस्तकबाल है। तुम अनबिया की एक जमात को कत्ल करते हो, तो इन्होंने कत्ल कहाँ किया? नबी के ज़माने में जो यहूद थे वो कत्ल तो नहीं करते, समझ रही है कि नहीं? तो उस उमूर माजवी के आबाव अजदाद ने जो किया उसको इस्तकबाल से ताबीर कर दिया। उमूर माजवी को कभी इस्तकबाल में लाते और कभी उमूर इस्तकबालिया को माजी से ताबीर करते। नमाज खड़ी नहीं हुई अभी तक, खड़ी होगी लेकिन पहले से आप कहते हैं कद कामत सलात। अमर इस्तकबाली को यानी तकुमु सलात, नमाज खड़ी हो जाएगी, तो इस तरीके पर होता है मौलाना। तो इसलिए ये कहा कि असल वजह तो वही है, लेकिन इन्नल इस्तकबाल इन्नल मुस्तकबल इज़ा नुज़िला मंज़िलतल माज़ी, यानी फिल यकीन।
استقبال کو جب ماضی کا درجہ دیا جائے فی الیقین یقین میں تو پھر یہ کہ اس پر اس داخل ہو سکتا ہے. اذ یخرجک قومک جب آپ کی قوم آپ کو نکالے گی فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب مخرجہم, باقی ساری باتیں ہو چکی ہیں. صوفیہ کی باتیں یہاں بہت ہیں مولوی صاحب, سمجھ رہی ہیں کہ نہیں؟ توجہ اتحادی انعکاسی القائی, بخاری سے اس کا کوئی تعلق نہیں, اس لیے میں چاہ رہا ہوں کہ کتاب ہم نکال لیں, سمجھ رہی ہیں کہ نہیں؟ وہ صوفیہ کی باتیں ہیں. قال نعم لم یات رجل قط بھی مسلم جیت بھی الا اودیا, آپ حضرات بھی اس کو نوٹ کر لیں, لم یات رجل کوئی بھی خدا کا بندہ کوئی نبی وہ لے کر کے نہیں آتا مسلم جیت بھی آپ کی شریعت کی طرح جو آپ لے کر کے جو توحید لے کر کے اس کی مثل کوئی لے کر کے نہیں آ پاتا مگر اللہ قد اودیا اللہ قد اودیا مگر اس کے ساتھ دشمنی کی جاتی ہے آدھا یو آدھی معادہ تھا اس کے ساتھ. اس لیے ساتھی آپ حضرات بھی یہاں سے جائیں گے تو آپ بھی تو اسی کو لے کر کے جائیں گے نا, مثل ما جاء محمد رسول اللہ, آپ تو اسی کو لے کر کے جائیں گے. اس لیے ساتھی جو ہے نا ذرا ٹھہٹ رہے, عشق بازی وہ کرے تان تن کی بازی بھی کرے, عشق بازی وہ کرے جو جان کی بازی بھی کرے, تن کے کپڑے بیچ کر معشوق کو راضی کرے, اس کے لیے ساتھی تیار ہوں, سمجھ رہی ہے کہ نہیں؟ اور ڈرے نہیں, ڈرے نہیں, جم جائے مولانا. وَإِن يُدْرِكْنِي يَوْمُكَ أَنْصُرُكَ نَصْرًا مُعَزَّرًا, اور اگر یہ ہے کہ آپ کے دن نے ہمارے جن اکابرین نے استقامت اختیار کی ان کا کیا کہنا, میدان انہوں نے مار لیا, سمجھ رہی ہے کہ نہیں؟ میدان انہوں نے مار لیا, ذرا استقامت اختیار کر لینا. وَإِن يُدْرِكْنِي يَوْمُكَ, اگر تیرا دن مجھے پالے یعنی نبوت کے دن, نبوت کا زمانہ, انصر کا نصر مؤزرہ مضبوط قسم کی یہ کہ میں آپ کی ایک مدد کروں گا, ثم لم ينشب ورقہ, تو پھر ورقہ زیادہ دیر نہیں رہے, انت وفی آپ کا انتقال ہو گیا, فطر الوحی وہی کا سلسلہ کمزور پڑ گیا, سست پڑ گیا, وہی سست پڑ گئی. اب آپ حضرات دیکھیں قال ابن شہاب, یہ قال ابن شہاب و اخبرنی ابو سلمہ ابن عبد الرحمن ان جابر بن عبداللہ الانصاری, یہ مولانا آپ یہ کہہ دے کہ تحویل سند کبھی ابتدا سے ہوتی ہے اور کبھی یہ ہے کہ آخر سے, یہ آخری تحویل سند ہے, سمجھ؟ اگرچہ ہائے تحویلیہ کا ذکر یہاں پر نہیں کیا, ایک مسئلہ, اور اگر یہ آپ کو سمجھ میں نہ آ جائے تو آپ یہ کہہ دیں کہ اس کا عطف اللہ آپ کا بلا کری ہے کہ اس پر ان ابن شہاب ان عروۃ ابن زبیر پر. خلاصہ یہ نکلا کہ بدایت وحی اور بدایت نبوت, ایام نبوت کے ابتدائی دن حضرت ابن شہاب زہری دو آدمی سے نقل کرتا ہے, عروۃ بن زبیر سے, اور دوسرا یہ کہ ابو سلمہ ابن عبد الرحمن سے نقل کر رہا ہے. اللہ کے بندوں کچھ پہلے پڑھا نہیں پڑھا, چونکہ قصہ ناتمام ہے تو اس کو پورا کرنے کے لیے حضرت امام ابن شہاب زہری رحمتہ اللہ اس کو پورا کرنے کے لیے ایک سند سے عروۃ بن زبیر سے یہ سلسلہ ان عائشہ تو پورا نہیں ہوا بلکہ دوسری سند سے اب یہ ہے کہ اس کو لا رہا ہے, تو یہ عطف ہوگا ان عروۃ بن زبیر پر. قال ابن شہاب, ابن شہاب فرماتے ہیں جیسے کہ عروۃ بن زبیر ان عائشہ روایت ہے اسی طریقے پر, وہ اخبرنی ابو سلمہ ابن عبد الرحمن نے انہوں نے مجھے بتا دیا ان جابر بن عبداللہ الانصاری, حضرت جابر بن عبداللہ الانصاری رضی اللہ عنہ قال, حضرت جابر فرماتے ہیں وہ ضمیر کے مرجع دو ہے, وہ یحدث عن فترۃ الوحی, حضرت جابر بن عبداللہ انصاری بیان کرتا ہے, قال فرماتے ہیں اس حال میں کہ وہ یحدث عن فترۃ الوحی, جابر بن عبداللہ فترۃ الوحی جب وحی کا سلسلہ منقطع ہو گیا, سست پڑ گیا تین سال تک جو سست پڑ گیا اس کو بیان کر رہا ہے, وہ یہ اللہ کا بھلا کرے حضرت جابر بن عبداللہ یحدث عن فترۃ الوحی انقطاع وحی, اور اللہ آپ کو بلا کریے کہ وہی کی سستی کو, ان سستی تو نہ کہو ان کتاب وہی فطرت وہی, یا اہل الکتاب قد جاءکم رسولنا یبین لکم علی فترۃ من الرسل, یا اہل الکتاب قد جاءکم رسولنا یبین لکم علی فترۃ من الرسل علی انقطاع من الرسل, 600 سال تک یہ سلسلہ, تو فطرت کا معنی انقطاع پر آتا ہے, یہاں حضرت پر جب پہلی وحی آ گئی اس کے بعد 3 سال تک پھر یہ سلسلہ رک گیا, تاکہ وہ جو روب, سمجھ رہی ہیں کہ نہیں, وہ روب آپ سے یہ کہ ٹل جائے, وہ خوف آپ سے ٹل جائے, پھر یہ کہ آپ کا اشتیاق ہو, پھر شوق بھی ہو, شوق بڑھ جائے, اس کے بعد پھر کہنے والوں نے درمیان میں کہا کہ اللہ
अब मोहम्मद का शैतान अब उसके पास नहीं आ रहा, अल्लाह उससे बेजार भी हो गया, तो जवाब तो दे दिया कि मा वद्दा का रब्बू का वमा कला का रब्बू का, तेरे परवरदिगार ने तुझे छोड़ा भी नहीं है, वमा कला का और तुझसे बेजार भी नहीं है। खला यखली का मनाते बेजारी की, इन्नी लिअमलिकुम मिनल कालीन, मैं तुम्हारे अमल से बेजार हूँ, जो सूरह शोरा के अंदर आया। ये कि हुवा ज़मीर का मरजा है हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह अंसारी, वह भी हदीस उन फ़तरत वही, आप ये कि इन किताब वही और फ़तरत वही ही को बयान करते, फ़काल फ़ी हदीसी, बस आपने यह कि अपने हदीस में फरमाए। दूसरी सूरत यह कि जो कि सही है वही है, अन्न जाबिर बिन अब्दुल्लाह अंसारी खाला, हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह अंसारी वो फरमाते हैं कि वह हुआ रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जैसे कि आपके बैन सुतूर में भी लिखा हो कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हदीस व बयान फरमा रहे थे अन फ़तरतुलवही फ़तरत वही के, फ़काल फ़ी हदीसी, बस आपने अपने हदीस में फ़तरतुलवही वाली हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बैना अना अमशी इस समय तो सौतम में न समाए, मैं इस तरह जा रहा था जबल नूर से इधर आ करके, अना अमशी इस समय तो सौतम में न समाए, आसमान से एक आवाज़ मैंने सुनी, फ़रफ़ा तो बसरी, मैंने अपनी निगाह ऊपर उठा करके देखी, फ़ैज़ल मलकुल्लरी जा अनी बिहारा, बस वो फरिश्ते जो गार हिरा में मेरे पास आया था, वो फरिश्ते जाली सुन अला कुर्सी बेन समय वाला अर्दे, वो एक कुर्सी है जो लटकी हुई है और मुअल्लक है वो कुर्सी आसमान और ज़मीन के दरमियान में, ये फरिश्ता उस पर बैठा हुआ है। वाह, समझते हैं अब क्या है, अब जहाज़ भी तो आसमान और ज़मीन के दरमियान में लटका हुआ है, उसमें सैकड़ों लोग बैठे हुए, अब तो इश्काल ही ख़त्म हो गया, समझे। आप कहते हैं कि कुर्सी किसी चीज़ पर रखी हुई नहीं है, जिब्रील उस पर कैसे बैठा है, तो गुड़ गुड़ नहीं करो, जहाज़ किस चीज़ पर है, कौन से पहाड़ पर यह है कि उसका सहारा है जिस पर आप बैठ जाते, तो ये कुर्सी इस किस्म के आसमान और ज़मीन के दरमियान में लटकी हुई, उस पर हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम थे, फ़ैज़ल मलकुल्लज़ी जानी बिहरा, ये अज्याद नामी महल्ला यहीं पर, ये अज्याद अज्याद जगह, फ़ैज़ल मलकुल्लज़ी जानी बिहरा जालिसुन अला कुर्सी बैन अस्समाई वल अर्ज़, आसमान और ज़मीन के दरमियान में, फरमाते हैं कि जो आसमान और ज़मीन के दरमियान में जो कुर्सी है उस कुर्सी पर आप यह के बैठे हुए थे, फ़रऊइबतु मिन्हु, बस मैं उससे खौफज़दा हो गया, फ़रजा तो फ़क़ुल्तु ज़म्मिलूनी ज़म्मिलूनी, जा कर के घर वालों से मैंने कहा ज़म्मिलूनी ज़म्मिलूनी, फ़अन्ज़लल्लाहु तआला या अय्युहल मुद्दसिर क़ुम फ़अन्ज़िर व रब्बका फ़कबिर व सियाबका फ़तहिर, अल्लाह पाक ने आयत उतार दी या अय्युहल मुद्दसिर, मौलाना कंबल उड़ने के एतबार से मोहम्मद रसूलुल्लाह की अदाएँ अल्लाह को पसंद आ गई, यहाँ कंबल उड़ा आपने इब्तदाई सूरत में, तो वहाँ पर फरमाया कि मुज़म्मिल, घर वालों से फरमाया ज़म्मिलूनी ज़म्मिलूनी मुज़म्मिल, और यहाँ चादर उड़ने के मौके पर यह भी फरमाया या अय्युहल मुद्दसिर, चादर उड़ने वाले, समझ शर्मिया की अः चादर उड़ने, ये फ़तरतुल वही 3 साल के बाद ये आयत नाजिल होगी, 2.5 साल के बाद या 3 साल के बाद ये आयत यह है कि नाजिल होगी अल्लाह के बाद। अब ये रवायत में आता है कि जी सबसे पहले इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी नाजिल हो गया, दूसरी रिवायत में आता है कि या अय्युहल मुद्दसिर वाली आयतें नाजिल होगी, तो कोई मसला नहीं है, वो अव्वलियत हकीकी है, ये अव्वलियत इजाफी है। बोलो, कई रिवायत में आता है कि जी सबसे पहले इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी 5 आयतें नाजिल होगी सूरतुल अलक के, दूसरी रिवायत में सबसे पहले या अय्युहल मुद्दसिर, तो मैंने अर्ज़ किया कि ला मुनाफ़ात बैनहुमा, दोनों रिवायत में कोई मुनाफात नहीं है, सूरतुल अलक की जो 5 आयतें उनको अव्वलियत हकीकी हासिल है, महमूल अलल अव्वलियत हकीकियत, वो अव्वलियत हकीकी पर महमूल है, महमूलतुन, और ये जो यहाँ पर सूरह मुद्दसिर ये अव्वलियत इजाफी है, ये अव्वलियत इजाफी, इस तरह कह दो आपकी मर्ज़ी, दूसरे अल्फाज में आप ये कह दो कि सबसे पहले वो आयतें नाजिल होगी इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़, सबसे पहले वो 5 आयतें नाजिल होगी, लेकिन फ़तरतुल वही जब वही का सिलसिला बंद हो गया तो बंद होने के बाद फिर सबसे पहले ये नाजिल होगी, समझ रही है कि नहीं, आप समझे भाई। बाद हज़रात ये कहते हैं कि नहीं, इब्तिदान जब वही आई अहकाम की वही नहीं आई थी, एक इब्तिदान जब वही आई अहकाम की वही नहीं आती तो आप नबी बने, वो नबुवत का ज़माना है, और अहकाम जब नाजिल हो गए कुम फ़ानज़िर व रब्बक फ़कब्बिर व सियाबक फ़तहिर, ये सब अहकाम हैं, और रसूल वो होता है कि जिसको नई शरीयत दी गई हो, तो वो आयतें जो इब्तिदा में वही आ गई उस वक़्त सारा नबी आप नबी बने,
और सुम बाद फ़तरत वही, फ़तरत वही के बाद जब ये आयतें नाजिल होगी, फसारा रसूला तो रसूल होगी। इसलिए हमारा नबी नबी भी है, रसूल भी है, हमारा नबी नबी भी है, रसूल भी है। किसको समझ में आ गया? यानी अल आयातुल खमसा, वो आयत खमसा माकानत मुश्तमिलतन अल अहकाम, वह अहकाम पर मुश्तमिल नहीं। बहरहाल एक जवाब है बाद सूफिया का, तो उस वक़्त आप सारा नबी या आप नबी थे, और फिर जब अहकाम का सिलसिला सूरह मुद्दसर से जैसे शुरू हो गया, फल मुद्दसर सूरतुल मुद्दसर मुश्तमिलतन अल अहकाम फसारा रसूलन, ये रसूल। खुलासा ये निकला कि नबुवत में वो पहले है आयतें, और रिसालत की सबसे पहली आयत ये है। कुछ फल बढ़ गया, एक ये कि अव्वलियत हकीकी आयत खमसों को हासिल है, ये अव्वलियत इजाफी। दूसरा ये कि फतरतुल वही से पहले, सबसे पहले वही है। फतरतुल वही के बाद फतरतुल वही का सिलसिला जब ख़त्म हो गया और सबसे पहले फिर ये है। और तीसरा मैंने मसला मैंने अर्ज़ किया कि फ़ी बिदायत अमर ही कान नबीयन, बिदायत अमर में आप नबी थे, फनज़लत आयतुल खमसा, तो आयत खमसा नाजिल हो गया। और फिर ये कि बाद फतरत बाद इनकताल फतरत वही, फतरत वही जब ख़त्म हो गया सिलसिला और फिर ये कि वही शुरू हो गई, तो फिर ये कि अल्लाह को भला कर या अय्युहल मुद्दसिर, ये नाजिल हो गई। यही आले सूरह फातिहा के बारे में भी आता है कि सबसे पहले वो नाजिल हो गए। तो आप ये कह दें कि अहकाम में सबसे पहले यही है, और मुनाजात में और दुआ में सूरह फातिहा सबसे पहले, अहकाम में ये है। सूरह फातिहा के बारे में बाद रिवायत में आता है कि वो सबसे पहले नाजिल हो गए। तो फिल मुनाजात व फिर दुआ, दुआ में और मुनाजात में सूरह फातिहा अव्वल है। फ़ानज़ल अल्लाह ताला या अय्युहल मुद्दसिर कुम फ़ानज़िर, खड़े हो जाओ और लोगों को यह है कि डराओ आने वाले अजाब से आखिरत के, और यह है कि कब्र के अजाब से, इसी तरह जहन्नम के अजाब से डराओ। चूँकि आपकी दो ज़िम्मेदारियाँ हैं, बुखारी जिल्द सानी के अंदर आप पढ़ेंगे कि नबी की दोनों ज़िम्मेदारियाँ, और आलिम की ज़िम्मेदारी एक आलिम की है, वो मुंज़िर भी हो और मुबशिर भी हो, समझे। अब हम लोग तो सिर्फ बिशारत की रिवायतें सत्तर वाले तो सुनाते हैं, बाकी तो कुछ भी नहीं। कुम फ़ानज़िर व रब्बक फ़कब्बिर, और अपने परवरदिगार की किबरियाई बयान कीजिए। आप किबरियाई तो बयान कर रहे थे, लेकिन इस किबरियाई बयान करने पर बाकी इसी तरह इस्तिकामत इख्तियार कीजिए। व रब्बक फ़कब्बिर, और दूसरा यह कि इन दिनों में कब्बिर का माना आज के सबक में तिर्मिज़ी में आएगा, और रब्बक फ़कब्बिर और अल्लाह अकबर कह दो, ये इसका माना बन भी नहीं सकता। इन दिनों में नमाज वाजिब भी नहीं हुई थी, इसलिए रब्बक फ़कब्बिर का माना रब्बक फ़अज़्ज़िम, अल्लाह की अजमत को बयान कर दो। इसको याद कर लेना, तिर्मिज़ी में आपको काम आएगा, समझते हैं। तहरीम व तकबीर व तहलील व तस्लीम, हदीस आ जाएगी आपके सामने। तहरीम व तकबीर, नमाज की तहरीम है, तकबीर है, व तहलील व तस्लीम और तहलील। तो तकबीर का माना ये लोग कहते हैं अल्लाह अकबर, तो हम कहते हैं ये भी कब्बर कब्बर है, कब्बर तकबीर है ना, लेकिन ये तकबीर के माने में नहीं है। अल्लाह अकबर तो अभी था ही नहीं, यानी नमाज का सिलसिला नहीं था, तकबीर तहरीम है। ये तो उस वक्त किया कि जब नमाज अब तक फ़र्ज़ नहीं हुई। व रब्बक फ़कब्र व रब्बक फ़अज़्ज़िम व सियाबक फ़तहिर, और अपने कपड़ों को पाक रखिए, पाक तो है इसी तरह पाक रखिए। ये माना मुवाज़बत इख्तियार कीजिए, जैसे इहदीना के अंदर ये है कि हिदायत आपने दी है, लेकिन इस हिदायत पर इस्तिकामत हमें अता फरमाएं, समझ रही है कि नहीं। ये मतलब नहीं कि हमें हिदायत नहीं मिली है, अब आप हिदायत देंगे, इस्तिकामत। यहाँ पर भी तहारत पर इस्तिकामत इख्तियार कीजिए, अल्लाह की किबरियाई बयान करो इस पर इस्तिकामत इख्तियार कीजिए, इंजार डरा रहे हो इस पर इस्तिकामत इख्तियार कीजिए। वर्रुज़ फहजुर, और नापाकी को तर्क कर दे, बुतों की नापाकी तर्क तो आपने कर दिया, इस पर इस्तिकामत इख्तियार कीजिए। लिहाजा फहमियल वहयो, अब वही गर्म हो गई जी, जारी हो गया, जारी हो गया तो फिर गुरूब हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चूँकि बताया कि इल्ला जाअत मिसल फला की सुबह, सुबह की जैसे रोशनी होती है नमूदार सुबह सादिक की, फिर उसके बाद सूरज तुलू होता है, सूरज तुलू होता है तो गुरूब होता है, तो नबूवत का सूरज भी फिर वही का सिलसिला गुरूब हो गया चंद दिनों के बाद। तो हजरत बताते हैं फहमियल वही, वही का सिलसिला वही गर्म हो गई, वह ततावा फिर लगातार रही, वह ततावा फिर लगातार, ये नहीं हो गया कि जैसे सूरज तुलू होकर के फिर गुरूब होता है।
जब तक मोहम्मद रसूलल्लाह मौजूद थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वही का सिलसिला जारी रहा। मेरे दोस्तों, अजीज़ों, बुज़ुर्गों, भाइयों, समझ में आया नहीं है? ए जी सिलसिला। अब उसके बाद रहा, मैं एतबार का फ़न आपको बता चुका हूँ। अल एतबार तलब मा युअय्यिदुल हदीस, हदीस के लिए कराइन तलाश कर लेना कि जिससे उसकी तायद हो जाए। तलब मा युअय्यिदुल हदीस, एतबार तलब मा युअय्यिदुल हदीस। अब मसला यहाँ पर देखो, ये तवील हदीस आपके सामने गुजर गई। हद्दसना यहया इब्न बुकैर, अबू ज़करिया यहया इब्न अब्दुल्लाह इब्न बुकैर, याद है कि नहीं मौलाना? अब यहाँ मौलाना ताबाऊ अब्दुल्लाह इब्न यूसुफ व अबू सालेह, ताबाऊ में हू ज़मीर का मर्जा यहया, यहया इब्न बुकैर की मुताबात की है अब्दुल्लाह इब्न यूसुफ ने और अबू सालेह ने, इन दोनों ने। तो सनद की इब्तिदा से लेकर के आखिर तक ये मुताबात फ़ी जमील सनद, फ़ी जमील मतन है, ये मुताबत मुताबत तामा है। बोलो, आपको बात समझ में आ गई? किताबाऊ में हू ज़मीर का मर्जा कौन है? यहया इब्न बुकैर, अबू ज़करिया यहया इब्न अब्दुल्लाह इब्न बुकैर। तो जाहिर है कि वो इमाम बुखारी का पहला उस्ताद है, उसकी मुताबात है फ़ी जमील सनद व फ़ी जमील मतन, ये है मुताबत मुताबत तामा। बोलो ये क्या है? मुताबत मुताबत तम। आगे चलो, ताबाऊ अब्दुल्लाह इब्न यूसुफ व अबू सालेह, ये दोनों मुताबे हो गए। व ताबाऊ हिलाल इब्न रद्दाद अन ज़ुहरी, अब इस ताबाऊ में इस ही हू ज़मीर का मर्जा है उकेल, और उकेल तो ज़ाहिर के बाद में है। हद्दसना इब्न मुकर क़ाल अख़बरना लैस इब्न साद अल मिस्री, के बाद उकेल है। अब उकेल की मुताबात की है हिलाल इब्न रद्दाद अज़ुहरी ने, तो ज़ाहिर है कि सनद का कुछ हिस्सा तो बाहर रह गया। ये कुछ में अल्लाह आपको भला करिए कि ये मुताबात है उकेल की। फ़ी जमी सनद फ़ी जमील मतन, फ़ी जमी सनद नहीं है, जब नहीं है तो ये मुताबत मुताबत है, नाकिसा है। अल्लाह के लिए कुछ भला पड़ा नहीं पड़ा, वो तो ये है कि यहया जब होगा वहाँ से तो फ़ी जमी सनद व फ़ी जमील मतन होगा। आप समझ रहे नहीं समझ रहे? और ताबाऊ हिलाल इब्न रद्दाद अज़ुहरी अन ज़ुहरी, हिलाल इब्न रद्दाद अन ज़ुहरी, इस ताबाऊ दूसरा जो ताबाऊ, इसका मर्जा कौन है? हू ज़मीर का उकेल है। उकेल की मुताबत की हिलाल इब्न रद्दाद ने अन ज़ुहरी इमाम ज़ुहरी से, ये मुताबत मुताबत नाकिस है, पूरी सनद में नहीं है। इसलिए कि इससे उकेल से पहले लेस भी है, उकेल से पहले यह इब्न बुकैर भी, ये मुताबत मुताबत नाकिस है। आए मसलन, अब अबू सालेह और अब्दुल्ला इब्न यूसुफ ये मुताबे, जैसे पहले में दूसरे में हिलाल इब्न रद्दाद अज़ुहरी मुताबे हैं। मुताबईन का जिक्र है, लेकिन मुताबअन हो, मुताबअन हो उसका तज़किर दूसरे में पहले में नहीं है। ताबाऊ अब्दुल्ला इब्न यूसुफ व अबू सालेह, यानी ताबाऊ यहया, यहया की मुताबत किए, अब मन किससे इसका जिक्र नहीं है। बरखिलाफ दूसरे के किताबा उकेलन, उकेल की मुताबत किए हिलाल इब्न रद्दाद, हिलाल इब्न रद्दाद ने किससे? अन ज़ुहरी, यहाँ ज़ुहरी अन ज़ुहरी, ये मुताबअन हो है, यह मुताबअन हो मौजूद है, पहले में नहीं है। खुलासे ये निकला, मुताबात तामा में भी दो सूरतें, मुताबात तामा फिर चाहे मुताबअन हो, मौजूद हो, मज़कूर हो या ना हो, और मुताबत नाकिसा भी इसी तरह कि मुताबअन हो, मौजूद हो या ना हो, यहाँ पर मुताबअन हो इस मुताबत नाकिसा के अंदर मौजूद है। अल्लाह के बंदो, किसको समझ में आ गया? ख्याल कर लेना, ये हो गया। उसके बाद इब्न शहाब ज़ुहरी के चार शागिर्द हैं, उकेल है, हिलाल है, और अल्लाह आपका भला करिए कि मामर है। इब्न शहाब ज़ुहरी के शागिर्द हिलाल, उकेल और मामर, और अल्लाह आपको, और यूनुस, ये चार शागिर्द हैं। दो शागिर्द नकल करते हैं यरजुफु फुआद हु, और यूनुस और मामर नकल करते बवादिर हु। बवादिर बादिरत की जमा, बादिरा कहते हैं कि ये कंधे और गर्दन के दरमियान वाला गोश्त, इसको कहते हैं जब ये फड़क रहा हो। बवादिर बादिरत की जमा मौलाना। तो यूनुस और मामर ये बवादिर नकल करते हैं, और हिलाल इब्न रद्दाद
और हज़रत उकैल जो पहले चले गए इब्न शिहाब ज़ुहरी के शागिर्द, देखे मिल गया नहीं मिला बिल्कुल इब्तिदा में, वो दोनों के दोनों क्या नकल कर रहे, यरजुफ फुआदुहु फरजा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यरजुफ फुआदुहु, याद है कि नहीं है? फुआद का माना दिल, और बवादिर का माना यह है कि अल्लाह का भला करे कंधे, गर्दन और कंधे के दरमे में जो गोश्त, इसको कहते हैं अल्लाह का भला करिए कि बवादिर, बादिरा की जमा है। खुलासे ये निकला कि ये मुताबात है, मुताबात फिर लफ्ज़ नहीं है, समझ रही मियाँ कि नहीं है, मुताबत एक दूसरे, ये यूनुस और मामर बवादिर नकल कर रहे हैं, मजमून एक है, इसको आप ये कह सकते हैं कि मुताबत फिल माना तो है, मुताबत फिल लफ्ज़ नहीं है। मेरे दोस्तों, अजीज़ों, बुज़ुर्गों, भाइयों, कुछ पला पढ़ा नहीं पढ़ा, ये है वकूल कौली हादा वस्तगफिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन।